तो गाइस आज मैं तुमको 1 मिनट के अंदर दिखाऊंगा एक 40,000 रुपये का गेमिंग पीसी बिल्ड। तो चलो देखते हैं गेमिंग पीसी 40,000 रुपये में कैसे बिल्ड होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इस मदरबोर्ड की। तो ये मदरबोर्ड है हमारा, ये तुमको 2500 रुपये तक में मिल जाएगा। ये गैलेक्स का A320M मदरबोर्ड है। दूसरी चीज़ है ये प्रोसेसर और इसके साथ जो आया था CPU फैन, जैसा कि तुम यहाँ पर देख सकते हो वो अंदर वहाँ पर लगा है। तो इन दोनों की कीमत है 18,900 रुपये। ये प्रोसेसर और मदरबोर्ड का कॉम्बो, इन दोनों की कीमत यही है 18,900। और ये रही पावर सप्लाई जो कि तुम्हें 2,500 रुपये की मार्केट में मिल जाएगी 550 वाट की। और ये रही SSD जो कि तुमको मिल जाएगी 3,000 रुपये की। और ये रही हमारी हार्ड ड्राइव जो कि मिल जाएगी तुमको 3,000 रुपये की। और ये रैम वगैरह है, ये तुमको 3,000 रुपये तक की एक स्टिक मिल जाएगी। 8 GB रैम है, 16 GB टोटल हो गई। कीबोर्ड माउस ये रहा हमारा 1,500 रुपये का, और 2,500 रुपये कैबिनेट। और ये रहा हमारा PC बिल्ड हो गया। चलो कंप्लीट।